दोस्तों, आप इस वीडियो को देखकर खुद से समझने का कोशिश करें। अगर इस वीडियो को देखकर आपको कुछ ना समझ में आए तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करें। और जिन दोस्तों को इस वीडियो को देखकर सब कुछ समझ में आ जाता है वो भी मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करें, ताकि मुझे पता चले कि अगर मैं इस तरह का वीडियो बनाता हूं तो कितने लोगों को सब कुछ समझ में आ जाता है और कितने लोगों को कुछ नहीं समझ में आता है।